हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्टडी टाइम विथ न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो। इलाहाबाद हाई कोर्ट आरओ का जो एग्ज़ाम था उसका जो टाइपिंग टेस्ट था स्टेज 2, उसकी डेट यहाँ पर अनाउंस कर दी गई है। इसके लिए ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। काफ़ी दिनों से बच्चे इसका इंतज़ार कर रहे थे कि आखिर जो आरओ की टाइपिंग है वो कब होगी। ये टाइपिंग अगस्त में होने वाली थी, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से कोविड-19 का जो संक्रमण था इलाहाबाद हाई कोर्ट में भी फैल गया था, जिस वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया था और वहाँ से कोई भी खबर निकल कर नहीं आ रही थी कि आखिर इसकी टाइपिंग होगी तो कब होगी। लेकिन अब यहाँ पर नोटिस जारी कर दिया गया है कि इसकी जो टाइपिंग होने वाली है वो 22 अक्टूबर 2020 को होने वाली है। तो आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, ये नोटिस इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा जारी किया गया है, अपलोड किया गया है उनकी ऑफिशियल साइट पर। तो आप अपना एडमिट कार्ड देख लें कि आपका सेंटर कहाँ पर पड़ा है और इसकी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि आपके पास 15 दिन ही बचे हुए हैं, 15 से 16 दिन बचे हुए हैं। यहाँ पर मैं उन विद्यार्थियों को एक ख़ास सलाह देने वाला हूँ जिनका 11 अक्टूबर को पीसीएस का पेपर है, क्योंकि ऐसे हो सकता है कुछ ऐसे बच्चे भी हों इसमें जिनका पीसीएस 2020 वाला एग्ज़ाम 11 अक्टूबर को हो, तो वो अभी भी पढ़ने में लगे हुए हों, क्योंकि पीसीएस आप जानते ही हैं कैसी पोस्ट है और उसका एग्ज़ाम। तो अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है कि पीसीएस में हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो मैं सबसे पहले आपको यही बोलूँगा कि अब पीसीएस में पढ़ने के लिए कुछ नहीं बचा है आपके पास, क्योंकि 5 दिन 6 दिन बाद एग्ज़ाम है और इतने में आप कितना पढ़ लेंगे। अगर आपने पहले से पढ़ा हुआ है तो अब केवल रिवीजन का टाइम चल रहा है, तो रिवीजन भी अब आपको जो करना है वो इतना करिए कि सफिशिएंट हो। बाकी टाइम आप टाइपिंग को दीजिए, 4 से 5 घंटे 6 घंटे टाइपिंग को दीजिए और 2-3 घंटे आप रिवीजन को दीजिए, अगर आपका पीसीएस का पेपर भी है। और निश्चित तौर पर ऐसे बच्चे होंगे, क्योंकि आप देख ही रहे हैं टाइपिंग के बाद सीधे आपको 4800 ग्रेड पे की नौकरी मिल रही है और पीसीएस में अभी प्री देंगे, उसके बाद मेंस और 2-3 साल ऐसे लगने वाले हैं। तो आप टाइपिंग पर ज़्यादा फोकस करें, मेरी आपसे यही सलाह होगी। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।